हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे खांसी का ट्रीटमेंट। कितने टाइप का खांसी रहता है और क्या क्या उसका ट्रीटमेंट होता है वो हम जानेंगे। जब भी हमारे परिवार में किसी को भी खांसी होता है तब हम जाकर मेडिसिन स्टोर से खांसी की सिरप वहाँ से हम मांग के ले आके उसको खा देते हैं, पी देते हैं, ठीक है। परंतु कई बार खांसी की दवा पीने से भी खांसी ठीक नहीं होता। इसका कारण दवा नहीं है दोस्तों। खांसी अलग अलग प्रकार का रहता है जिस कारण से यह जो खांसी है ठीक नहीं होता। तो डॉक्टर जो दवा देते हैं अलग अलग प्रकार की जो खांसी है उसके लिए अलग अलग प्रकार की दवा दिया जाता है। इस वीडियो में यही बातें हम जानेंगे कि किस खांसी में कौन सा दवा देना चाहिए और कितनी मात्रा में देना चाहिए और उसका साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, ठीक है। किस प्रकार की खांसी में कौन सा दवा दिया जाता है उसका डिटेल्स जानेंगे और खांसी को किस प्रकार से पहचाना जाता है वो भी हम जानेंगे। वह किस टाइप का खांसी है आपको मैं डिटेल्स बताऊंगा इस वीडियो में। आप अंत तक बने रहिए। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिकेशन ऑन कर देना इसी तरह के मेडिकल रिलेटेड जानकारी पाने के लिए। अभी हम जानेंगे कि खांसी कितने प्रकार का होता है और क्या क्या होता है। खांसी दो प्रकार का रहता है। पहले होता है ड्राई कफ और दूसरा होता है वेट कफ। ड्राई कफ का मतलब होता है सूखी खांसी और वेट कफ का मतलब गीली खांसी, ठीक है। और खांसी को किस प्रकार से पहचाना जाता है, वो कौन सा खांसी है वो मैं आपको वीडियो में लास्ट में बताऊंगा। किस प्रकार की खांसी में कौन सा दवा दिया जाता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। यह सिरप को ड्राई कफ में दिया जाता है, मतलब सूखी खांसी में इस सिरप को दिया जाता है, ठीक है। ये 100 ml का है। आप इसका कंपोजिशन यहाँ पे देख सकते हैं। डेक्स्ट्रोमेथर्फेन, फेनिलफेरिन, क्लोरोफेनिरामाइन, कोडिन DX प्लस इसका ब्रांड नेम है। इसका MRP है 170 रुपीज़। इसको ड्राई कप में यूज किया जाता है, ठीक है। इसको आप दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। 5-5 ml लेना होता है इसको। 5 ml इसको आप दिन में, आपको ज़्यादा हुआ है तो आप दिन में इसको 3 बार ले सकते हैं और थोड़ा कम है तो दिन में आप इसको 2 बार ले सकते हैं। बहुत अच्छा काम करता है ये। अभी हम इसका साइड इफ़ेक्ट जानेंगे। इसका साइड इफ़ेक्ट ज़्यादातर कुछ नहीं होता। नोजिया, वोमिटिंग, डायरिया हो सकता है और स्लीपीनेस थोड़ा लग सकता है, ठीक है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब माई चैनल।